तो ये है एक इम्पॉसिबल बॉटल पजल। इसका गोल सिंपल है, हमें इस बॉटल के अंदर के सारे चीजों को बाहर निकालना है, जिसे हम अभी सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। पता नहीं कैसे, क्योंकि इसे देख के तो एक ही चीज पता चलती है, हमें इस नट को ओपन करना है, शायद ये बॉल या फिर पिन की हेल्प से। मुझे एक आइडिया आती है, अगर ये पिन कैसे तो करके इस रॉड से बाहर निकल जाए तो मैं उस पिन से नट को आसानी से ओपन कर सकता हूँ। बट बहुत ट्राई किया, पिन बाहर निकलने का नाम ही नहीं ले रही थी। मतलब ये ऐसे सॉल्व नहीं होगा। कि तभी मुझे एक दूसरी हिंट मिलती है, हम ये बॉल को अटका के थोड़ा थोड़ा नट को घुमा पा रहे। अब बस एक ही प्रॉब्लम थी, नट को किस साइड में टर्न करना है। मन तो कर रहा था कि बॉटल को तोड़ के सब बाहर निकाल लूं, लेकिन अब बस पेशेंस चाहिए था, क्योंकि इसमें थोड़ा टाइम लग रहा था और लास्ट मोमेंट में ये नट अटक गया था। बट फिर भी मैंने इसे सॉल्व कर दिया।